और ये क्वेश्चन है कि 6 साइन स्क्वायर थीटा माइनस 5 साइन थीटा प्लस 1 बराबर 0 संतुष्ट होगा, इन 0 आना चाहिए। इसमें क्या मान थीटा का रखें जो 0 आ जाए? तो बाय ऑप्शन, अगर थीटा का मान π/6 मतलब 30 डिग्री रखें तो देखते हैं रख के, साइन 30 डिग्री का मान होता है हाफ, स्क्वायर करेंगे तो 1/4 हो जाएगा, -5 इंटू साइन 30 डिग्री का मान होता है हाफ प्लस 1। अब देखिए इसका ये कट रहा है 2 तिया 6, 2 दूनी 4, एलसीएम इसका हो जाएगा 2, नीचे इसका कुछ नहीं तो 1, एक बार में कटेगा 3, माइनस एक बार में कटेगा 5, और ये 2 बार में कटेगा 2 1 2, तो 3 2 5 माइनस 5/2 कैंसिल होके 0/2 मतलब 0, तो 0 आ रहा है, संतुष्ट कर रहा है, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल